कोयटा गिरदोनवा में बर्फबारी का सिलसिला वक्फे से जारी। कोयटा शहर में बर्फबारी और सर्द मौसम के बायस सड़कों पर सन्नाटा। मस्तूंग, कल्लात, पशीन, किला सैफुल्ला और ज़ियारत में भी बर्फबारी। कोह सलेमान के पहाड़ी सिलसिलों में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी। मलका कोहिसाब मरी में बर्फबारी का सिलसिला जारी है। सर्द हवाएं चलने से सर्दी की शिद्दत में इजाफा और दर्जे हरारत फिर से मनफी तक जा पहुंचा। बर्फबारी की इत्तलात पर मरी इंतजामिया ने हालात से निपटने के लिए तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली। सिर्फ 8000 गाड़ियों के दाखिले की इजाजत इंतजामिया ने स्नो कैंप्स लगा दिए। मशीनरी पहुंचा दी गई। गिलियात, कागान, नारान, चित्राल, पख्तूनख्वा, गिलगित और आज़ाद कश्मीर में शदीद बर्फबारी और बारिश का इम्कान। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह सवेरे रिमझिम। महकमा मौसमियात ने बारिश का सिलसिला अगले 24 घंटे तक जारी रहने की पेशगोई कर दी। कराची में गर्द आलूद हवाएं चलना शुरू हो गई। सर्दी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान। मुल्क में कोरोना से मजीद 12 अफराद इंतकाल कर गए। मुस्बत केसेस की शरह 11.1% तक पहुंच गई। 24 घंटे में 58,902 टेस्ट किए गए। 6,540 मुस्बत केसेस रिपोर्ट हुए। 1055 मरीज ICU में ज़ेर इलाज हैं। और टंडवाला यार में MKM के रहनुमा भोलू खानजादा के कत्ल पर दूसरे रोज भी कशीदगी बरकरार है। शहर के बेशतर कारोबारी मराकज बंद और सड़कों पर सन्नाटा है। नामालूम अफराद ने रात गए पुलिस मददगार के सामने मोटरसाइकिलों और कार को आग लगा दी। पुलिस ने कत्ल के इल्जाम में सिंध तरक्की पसंद पार्टी के रहनुमा असद जसकानी को हिरासत में ले लिया।